सबसे पहले गेमिंग से रिलेटेड न्यूज़ पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में एक बेल का आइकन है उस पर भी टैप कर दीजिए ताकि आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। हेलो लोगों, आज के टाइम यूट्यूब चैनल का नाम है गेमर। तो दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले वर्ल्ड के बैटल के न्यू प्रोमो के बारे में जो है रेन इंटरप्रेट से रिलेटेड। दोस्तों मैं आपको इसका फुल रिव्यू देने वाला हूँ आज के ये रेन इंटरप्रेट कैसे काम करता है और क्या इसमें डीएलएस मेथड कैसे कैसे काम करता है, कैसे ये होता है दोस्तों, और कैसे हमें वर्ल्ड के बैटल में देखने को मिलेगा। सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को शुरू के अंदर देखते रहिएगा अगर आपको सारी चीज़ें जाननी है। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बेल का आइकन है उस पर टैप कीजिएगा ताकि आपको हमारे नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहेंगे। और वीडियो पर लाइक नहीं किया लाइक कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ एम करते हैं 5 लाख की उम्मीद करता जल्दी पूरा कर देंगे। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूं वर्ल्ड क्रिकेट बैटल में जो है एक नया प्रोमो आया दोस्तों रेन इंटरप्रेट का। उसमें आपको क्या क्या मिलने वाला है मैं बता दूं कि दोस्तों मेजर 4 पॉइंट्स होंगे दोस्तों की बारिश आएगी दोस्तों, धीरे धीरे बारिश आएगी दोस्तों और बिजली चमकेगी। और जैसा कि आपको दिखाया जा रहा है दोस्तों इस प्रोमो में कि एकदम मतलब कि बिजली जैसे करकेगी दोस्तों, वो ऐसा कुछ नहीं होने वाला दोस्तों। सिर्फ इसमें जो है हल्के हल्के से अंधेरा छाएगा दोस्तों, क्लाउडी वेदर होगा और उसके बाद थोड़ा हल्की हल्की बारिश शुरू होगी दोस्तों। लेकिन हल्की हल्की बारिश जब शुरू होगी दोस्तों तब इसमें जो है आपको मतलब कि बाहर नहीं जाएगा दोस्तों, जबकि जब तेज से बारिश होगी तब ये खिलाड़ी सब बाहर जाएंगे दोस्तों दौड़ के, जैसे कि आप इस प्रोमो में देख सकते हैं। और उसके बाद जो इसमें कवर्स लाए जाएंगे दोस्तों, वो फीचर भी इसमें दिया जाएगा दोस्तों। वो गेम प्ले भी होगा इसमें कि कवर्स लगाए जाएंगे, वो व्यू भी आपको मिलेगा दोस्तों इस गेम में। लेकिन जैसा कि प्रोमो दिखा रहा है वैसा नहीं दिखाया जाएगा दोस्तों, लेकिन कुछ अलग तरीके से दिखाया जाएगा। उसके बाद जो दोस्तों जब बारिश खत्म हो जाएगी तो कमेंटेटर्स आप देख सकते हैं, कमेंटेटर्स भी बोल रहे हैं स्काई इज क्लियर एंड नाउ प्लेयर्स गो इन द ग्राउंड। यानी दोस्तों जब बारिश बंद हो जाएगी दोस्तों वापस जो जाएंगे प्लेयर ग्राउंड में, तो दोस्तों उनको एक नया टारगेट दिया जाएगा। ओवर काट देंगे जिसके 20 ओवर का, तो 10 ओवर काट के दोस्तों 10 ओवर में एक नया टारगेट दिया जाएगा। और अगर आप वो टारगेट को अचीव कर लेंगे तो आप उस मैच को जीत जाएंगे दोस्तों। और इसका मतलब ये नहीं कि दोस्तों डीएलएस में आने के बाद आप हर मैच हारेंगे ही दोस्तों, हो सकता है आप हार भी जाए लेकिन दोस्तों इसमें आप जीत भी सकते हैं। और ये मैच जो है ड्रॉ भी हो सकता है दोस्तों, और हो सकता है अगर ये आईपीएल होगा तो इसमें सुपर ओवर भी हो सकता है दोस्तों। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि हमें देखने को मिल जाएगा डीएलएस मेथड और रेन इंटरप्रेट वर्ल्ड क्रिकेट बैटल में दोस्तों। ये एक इकलौता गेम है जिसमें ये फीचर आने वाला है और ये आएगा 25 तारीख को दोस्तों, 25 मई को दोस्तों ये फीचर हमें देखने के लिए मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी बात है कि यूनिक फीचर हमें देखने के लिए मिल जाएगा वर्ल्ड क्रिकेट बैटल में। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं इतना बताना चाहता था दोस्तों। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बेल का आइकन है उस पर टैप कीजिएगा क्योंकि मैसेज आपको लोग लाते रहते हैं। और दोस्तों लाइक नहीं किया लाइक कीजिएगा, कमेंट नहीं किया कमेंट कीजिएगा, शेयर नहीं किया शेयर भी कर दीजिएगा। मैं आपको वीडियो में थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।